हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है संगीता ब्लॉग में। आज मैं आपके लिए घरेलू उपचार लेके आई हूँ जुकाम खांसी इन सब के लिए, क्योंकि सर्दी का मौसम है और बच्चे बड़ों सबको सर्दी जुकाम लग जाता है तो जल्दी ठीक नहीं होता है। इसके लिए मैं एक होम रेमेडी लेके आई हूँ। ये देखिए, इसको दखनी मिर्च बोलते हैं या सफ़ेद मिर्च भी बोलते हैं इसे। और ये पीपली है, ये रेमेडी के लिए मैं 5 लूँगी। जैसे 5 पीपली ले लिया मैंने, ये देखिए 5 पीपली ले लिया। 25 दाने दखनी मिर्च के ले लिए हैं। इनको पीपली को तवे पर भून लेते हैं। भूनने से मोटा मोटा ये हो जाता है। उसके बाद मैं पीस लूँगी और इस दखनी मिर्च को भी पीस लूँगी। ये देखिए, ये दखनी मिर्च है और ये पीपली है, दोनों को पीस लिया है। इसको तवा पर पहले गरम कर लिया था और पीस लिया है। दोनों को पीस लिया है और पीस कर अब इसका मिक्सचर बनाऊंगी। ये देखिए, इन दोनों को मिक्स कर देंगे, ऐसे। इसके अंदर शहद मिला देंगे। ये देखिए, पतंजलि का शहद है, पतंजलि का शहद मैं मिला रही हूँ। तीन चम्मच भर के मैंने मिलाया हुआ है इसमें। ये देखिए, 3 चम्मच मैंने इसमें शहद मिलाया है और बस रेमेडी तैयार हो गया। ये 3 टाइम ले सकते हैं, ये रेमेडी 3 टाइम ले सकते हैं, सुबह दोपहर शाम। और यदि ज़्यादा ही जुकाम खांसी है तो आप 4 बार भी इसे ले सकते हैं। और आपको क्वांटिटी बता देती हूँ कितना लेना है। यदि छोटे बच्चे 10 साल के बच्चे को देना है तो 1/4 चम्मच दीजिए, इतना दे सकते हैं, 1/4 चम्मच। और यदि 10 से 15 साल के बच्चों को देना है तो आधी चम्मच दे दीजिए। और यदि 18 साल तक को देना है या 18 साल से बड़े को देना है तो आप लगभग 1 चम्मच दे दीजिए ऐसे। इस तरह से लीजिए आप। और अब ये रेडी हो गया है, काफ़ी फ़ायदा होगा आपको। हफ्ता भर के अंदर ही आपको काफ़ी फ़र्क दिखेगा या ठीक हो जाएगा। हेलो दोस्तों, आपके लिए एक और रेमेडी लाई हूँ खांसी जुकाम के लिए। नज़ला हो या साइनस हो या सिर दर्द हो, इन सब में काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। इस उपचार से काफ़ी टेंशन वगैरह में भी काफ़ी फ़ायदा होता है। तो ये देखिए, ये है बादाम, 100 ग्राम बादाम है ये। और ये 20 ग्राम सफ़ेद मिर्च है या दखनी मिर्च कह सकते हैं इसको। और ये खांड है 50 ग्राम। जिनको डायबिटीज़ वगैरह है तो वो खांड को छोड़ सकते हैं, और जिन्हें डायबिटीज़ नहीं है इन तीनों को लेंगे और दोनों को पीस कर पाउडर कर लेंगे और पाउडर करके रख लेंगे किसी डब्बे में। और सुबह में गाय के गर्म दूध के साथ आधी चम्मच लेंगे, शाम को गर्म दूध के साथ आधी चम्मच लेंगे। ये बच्चे भी खा सकते हैं, आराम से खा लेते हैं।
और जुकाम खांसी इनसे दूर भाग जाता है। ठंड के मौसम में आराम से लेना चाहिए। जो बच्चे पढ़ाई करते हैं उनके लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद है, क्योंकि इनसे दिमाग भी तेज होता है। तो ये बनाइए और आप खाइए, बच्चों को खिलाइए और कमेंट में बताइए कि आपको कितना फ़ायदा हुआ। यदि आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार दोस्तों, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।